कुछ ऐसा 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 साउंड इफेक्ट डाउनलोड कैसे करें। तो उसकी है एक सिंपल ट्रिक। तो उसके लिए हमें चलना है फ़ोन की स्क्रीन पर। तो चलिए फ़ोन की स्क्रीन पर। तो गाइस हम फ़ोन की स्क्रीन पर आ चुके हैं और आपके लिए 2 ट्रिक्स है, बट एक ट्रिक में प्रो वर्जन है, बट हमें फ्री में चाहिए। तो प्रो वर्जन के लिए तो आपको फिल्मोरा गो प्रो वर्जन लेना पड़ेगा, क्योंकि आधे से ज़्यादा साउंड इफ़ेक्ट्स उसमें पेड है। हमने काफ़ी सारे डाउनलोड करके रखे, बट हमने डिंग साउंड इफेक्ट नहीं डाउनलोड किया है, तो हम उसे डाउनलोड करेंगे आज। उसके लिए आपको क्रोम ब्राउज़र पर जाना है और वहाँ पर आपको सर्च करना है जो भी आपको चाहिए साउंड इफेक्ट। जैसे मुझे चाहिए डिंग। एक सेकंड पहले, हाँ, तो मुझे चाहिए डिंग। उसके आगे आपको साउंड इफेक्ट लिख देना है, साउंड इफेक्ट सर्च करना है आपको। उसी के साथ आपको पिक्सबे की एक वेबसाइट मिलेगी। पिक्सबे की आधी से ज़्यादा सब में मिल जाती है ऑलमोस्ट साउंड इफेक्ट। और आपको कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा जिसमें आपको अलग अलग मिलेंगे। तो यहाँ पर एक है डिंग। कुछ गलत रिकमेंडेशंस भी है, बट आपको इसका डाउनलोड करने के लिए, एक सेकेंड, इसे आपको डाउनलोड करने के लिए मैंने सुन लिया था अभी, और फिर डाउनलोड करने के लिए इस वाले आइकन पर क्लिक करना है और कुछ ऐसा आएगा। फिर ये डाउनलोडिंग फाइल डिटेल्स वगैरह दे देगा। फिर आपको बैक आना है और फाइल्स मैनेजर में आना है, डाउनलोड्स में आना है। और जैसे मैंने बहुत सारी डाउनलोड की हैं, ये दोनों बस इंस्टॉल नहीं की हैं, तो पहले मैं डिंग को ही आपको कर कर दिखाता हूँ। मूव पर क्लिक करना है, फ़ोन स्टोरेज पर, मूव टू हियर। अभी ये मूव हो चुका है। अब आपको फाइल्स बाय गूगल में भी मैं दिखा देता हूँ, ऑडियो में आ गया है डिंग। कॉक पॉप वगैरह मैंने सब कुछ डाउनलोड कर लिया है। मैंने और भी डाउनलोड किए, वो क्लीन फास्ट फिर माउस क्लिक पॉप कैश रजिस्टर, और ये वही वाला सुन कॉक पॉप था, तो फ्री साउंड इफेक्ट, कैश रजिस्टर, पॉप, माउस क्लिक। ठीक है, तो गाइस आपको ऐसे से इंस्टॉल करना है। आप अगर आप फिर काइनमास्टर, फिल्मोरा गो किसी में भी जाकर म्यूज़िक में, माई म्यूज़िक में सर्च करेंगे इसका नाम, तो ये आ जाएगा। ठीक है, तो दिस इज़ आवर वीडियो हाउ टू डाउनलोड साउंड इफेक्ट्स। और आपको अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर दीजिएगा।